मेरे पास वालिदैन अपने 2 माह के एक छोटे बच्चे को लेकर आए और वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब जब ये रोता है या मैं इसको दूध पिला रही होती हूँ या मैं इसको सीधा लिटाती हूँ तो इसके जो सांस है उससे सीटियों वाली आवाज़ें आती हैं बहुत ज़्यादा। हमने इसका नोट किया कि जब ये 2 हफ्ते का था तो तब से ही ये आवाज़ें इसकी स्टार्ट हो गई हैं और ये अभी जाती नहीं है। जब ये बच्चा बहुत ज़्यादा इरिटेट होता है तो ये तब आवाज़ें ज़्यादा आ जाती हैं और हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। तो हम आपको चेक करवाने के लिए लाए हैं कि ये हमारे बच्चे को क्या मसला है। क्या आपके बच्चे के साथ भी कभी ऐसी कैफियत हुई है या कभी आपने इर्द गिर्द किसी ऐसे बच्चे की कैफियत को सुना हो या देखा हो? तो आज हम बात करते हैं कि ये कैफियत क्या है। बेसिकली ये कैफियत लरिंगोमलेशिया इसको कहते हैं। मैं डॉक्टर अली रज़ा हूँ, आपका और आपके बच्चों का मुआलिज हूँ। आज हम तफसीलन बात करेंगे कि लरिंगोमलेशिया क्या होता है, इसका क्या वजह है और इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है। बेसिकली ये एक कंजेनिटल डिजीज है लरिंगोमलेशिया, जिसमें आपका जो लेरेंक्स होता है, आपका जो वॉइस बॉक्स है, उसकी जो कार्टिलेज होती है वो इतनी ज्यादा मैच्योर नहीं होती। छोटे बच्चों में अमूमन जब वो इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर इसको कहते हैं कि जो एक सीटी की आवाज आती है कि जब बच्चा सांस लेता है तो जो सांस वाली जो नाली है वो अंदर की तरफ थोड़ी सी बंद हो जाती है, गिर जाती है, क्योंकि इसका जो कार्टिलेज होता है वो वीक होता है, छोटे बच्चों में आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होता है। तो जिसकी वजह से ये कुछ ही बच्चों में होता है, सब बच्चों में नहीं होता। जब बच्चा बहुत ज्यादा इरिटेबल होता है या बच्चा दूध पी रहा होता है या लेटता है तो उसको बहुत ज्यादा इस तरह सीटियों वाली आवाजें आती हैं उसके सांस में से। ये अमूमन बिनाइन कंडीशन होती है, 2 हफ्ते की उम्र से ही स्टार्ट हो सकती है और ये अमूमन 14 से 18 माह तक की उम्र में रहती है और बतदरीज ठीक हो जाती है। जैसा कि मैंने बताया कि ये एक कंजेनिटल एनोमली है और इसमें यही होता है कि जो आपकी आवाज़ की नाली है वो मुकम्मल तौर पे डेवलप नहीं हुई होती और जब आप सांस लेते हैं, इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर इसमें आता है, तो जो आवाज़ की जो नाली है वो सांस के रास्ते थोड़ी सी अंदर की तरफ गिर जाती है, जिसकी वजह से सांस में सीटी की आवाज़ आती है। इसमें बहुत ज़्यादा ख़तरनाक अलामात यही देखी जाती है कि अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा सांस में दुश्वारी रह रही है या बच्चा बहुत ज़्यादा नीला पड़ा है या बच्चा ठीक से दूध नहीं पी पा रहा, तो इसमें आपको बच्चे को डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाना चाहिए। या उसको अगर बार बार कोई चेस्ट इन्फेक्शन या उसको बच्चे को बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम रह रहा है तो इसमें आपने बच्चे को डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाना है। ये अमूमन कैफियत 90% बच्चों में खुद ब खुद ही ठीक हो जाती है, लेकिन इसकी तशखीस के लिए लेरिंगोस्कोपी भी की जा सकती है। इसके अलावा इसकी सर्जरी भी की जाती है जिसे सुप्राग्लोटोप्लास्टी कहते हैं। ज़्यादातर ये बच्चों में 90% बच्चों में वक्त के साथ साथ खुद ब खुद ही ठीक हो जाती है। इसमें परेशान कुन अलामात भी मैंने आपको बता दिए हैं कि यही डेंजर साइंस होते हैं, आपने इसी को ही वालिदैन ने मद्देनज़र रखना होता है। बाकी ये कंडीशन अमूमन जैसे जैसे आपकी जो सांस की नाली है, जो आपकी आवाज़ वाली नाली है, जैसे जैसे मैच्योर होती है तो जो लरिंगोमलेशिया की जो कैफियत है ये बच्चों में, छोटों में खुद ही ठीक हो जाती है। उम्मीद है मेरी आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। ये बेसिकली आगाही वीडियो थी कि हमारे मुआशरे में यहाँ पर बहुत कॉमन ये चीज़ देखने को मिलती है और अमूमन जो पेरेंट्स पहली दफ़ा वालिदैन बने हैं उनको इस कैफियत का नहीं पता चलता और वो बहुत ज़्यादा अपनी बच्ची की इस कैफियत को लेकर परेशान भी होते हैं। तो इसमें आपने कोई घबराने वाली बात नहीं है, आप बच्चे को डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाएं। इससे मुतल्लिक आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरह की और मालूमाती वीडियोज़ देखने को मिले। अपना और अपने बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।